स्पीकर बनाना चाहते हो कोई दिक्कत नहीं है, मेरे चैनल पे जाके सारी वीडियोस मिल जाएंगी। इसको बना तो एक इसके अंदर मैंने यूज करी है काफी भयानक भयानक चीजें। 12 इंच का सब ऊपर, 2 6 इंच के मिड, 4 इंच के स्पीकर, और हाँ गाइस इसके अंदर एक एम्पलीफायर नहीं दो एम्पलीफायर, जो कि इसको बना देती है एकदम किलर चीज। तो फिर भी आप लोगों को इसका साउंड सुनाता हूँ। Fire spreading all around, but it's alright. Go crazy, berserk.